आजकल की लड़कियां जब 2060 में जाके बनेंगी सास तो बहुओं का पीट देंगी नास। इन्हें साड़ी पहनना नहीं आता होगा तो बहू से कहेंगी ले तू भी पहन ले, मैं भी पहन लेती हूँ जींस टॉप और लेगी। और बहू जब भी कहेगी कि सासू माँ मुझे कुछ पुरानी मिठाइयाँ बनाना सिखा देती तो ये कहेंगी बेटा मुझे खुद बनानी आती है सिर्फ मैगी। और चलो यहाँ तक तो है सब ठीक, लेकिन जब बहू सास से पूछेगी कि माँ जी आपने अपने खाते में क्या जोड़ा है, तब सासू माँ कहेंगी ये ले देख बेटा मैंने स्नैपचैट पे जोड़ी है पूरी 1 करोड़ स्नैप स्ट्रीक। और ये बुढ़ापे में भी भजन से ज्यादा करेंगी यूट्यूब पे लोफाई म्यूजिक सर्च। और 2060 में बहुओं से ज्यादा सासें करेंगी पार्लर पे पैसा खर्च। और अंत में जब अंतिम इच्छा पूछी जाएगी, जब हिलकने लगेगी सासू माँ की सांसों की डोरी, तब सासू माँ कहेंगी #वाइबिंग विद यमराज लिख के लगा देना मेरी इंस्टाग्राम पे स्टोरी।